इस वीडियो को आप कहीं संभाल के सेव करके रख लीजिए, क्योंकि जब आपको हिचकियां आएंगी और बंद नहीं हो रही है तब आपको इसी वीडियो को दोबारा देखने की जरूरत आएगी। यार इन हिचकियों से परेशान हो गया हूँ। क्या कुछ ट्राई नहीं किया ये हिचकियां बंद करने के लिए। साइंस बेस्ड तरीका बताता हूँ हिचकियां बंद करने का। नाक से सांस लो और उसको होल्ड करो। थोड़ी और सांस भरो। अरे लास्ट टाइम थोड़ा सा और। होल्ड करो, रिलीज करो। भाई क्या बात है, हिचकियां तो बंद हो गई।